कर देता है ना आपको। ये क्या लेके आया कासिम? लून है? ठीक है, बना हुआ है। सो रहे हो? या क्या क्या बना हुआ है? लेकिन बेटा इसका कल आपने क्यों लिया है? ये तो अच्छा नहीं होता। नीला पड़े और इसको पी ले, अल्लाह से दुआ करें। दम जैसे है दे पढ़ें कासिम। हाँ। ये है हजरत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती। ओके। अच्छा तो ये हाँ जी, किधर से आए हो? डॉक्टर के पास? हाँ। फिर मेरे टीका लगा। टीका लग गया? हाँ। तो ये मेडिसिन लेके आए हो? हाँ, मैं बोलूँगा। क्या बोला डॉक्टर ने? डॉक्टर बोला टीका लगा, फिर टीका गया। तो फिर आप रोए तो नहीं? लोआ। रोए थे? हाँ। इंजेक्शन से डर लगता है, हाँ। लेकिन इंजेक्शन तो सब बच्चों का दोस्त होता है। मुझे दोस्त नहीं लगता। इंजेक्शन नहीं दोस्त अच्छा लगता? हाँ। क्यों? क्योंकि ऐसे बेटे हाई करती है। हाई कर देता है तो बाद में ठीक भी तो कर देता है ना आपको। ले देखो मेरी टाइम। ये क्या लेके आया कासिम? लून। बलून है? हाँ। तो ये क्या बना हुआ है? वो तो मेरा लून है। दिखाओ, ऊपर करके दिखाओ तो। वो तो ताक रही है। वो तो ताक रही है। तो ये क्या बना हुआ है? इसकी शेप क्या? कमी कमी होता है, कमी पे होता है। चलो ये बाद में दिखाते हैं। आज जो मेडिसिन लो अपनी, ठीक है? चलो आओ मेरे बेटा, जल्दी से आ जाओ। A few moments later. कासिम क्या कर रहे हो? मैं इससे बात कर रहा हूँ। कह रहे हो? हाँ, उसने कर दिया। बंद कर उतरा। ठीक है सर। ये खाली सर। कर लो का। बात क्यों आता है? क्या की बात? मम्मा पता ना? मैं तो बनाऊँ। सो रहे हो? ये आपके एरोप्लेन पे क्या बना हुआ है? अरे लापापू, अरे चाचा लापापू ले आता। लेकिन बेटा इसका कल आपने क्यों लिया है? ये तो अच्छा नहीं होता, ये करैक्टर तो अच्छा नहीं है। अच्छा तो है, अच्छा उठेगा, ले उठेगा, ले उठेगा। तो फिर दिखता है, अभी क्या बोले तो, बोले मम्मा खाने में लाता हूँ, ऐसे मेरा ऐसे खाने का लोगा, ये बहुत है लेगा अच्छा, ये तो दांत आ रहे, फिर लापा को ले होएगा, हाँ, ठीक है मम्मा, मैं लाता हूँ। आपने एरोप्लेन क्यों लिया था? क्योंकि बच्चे ऐसे लाना था, क्यों लिया? क्या लगता है बच्चे लेना चाहते। A few moments later. कासिम, मैं आपको जमजम का पानी डाल के देती हूँ बेटा, वो पियो, ठीक है? ओके, मैं डाल दूँ आपको? मैं डालती हूँ। थोड़ा सा डालना, ठीक है? जमजम पहले काम में, फिर हम अल्लाह के घर जाएंगे ना, फिर वो लेके आएंगे। चलें, अब आप बिस्मिल्लाह पढ़े और इसको पी लें, अल्लाह से दुआ करें। अल्लाह से मैं शुक्र, मैं चाचा माजी मिलाओ, फिर चला लबाया है। दम मुझे सेहत दे। फिर चला लबा, फिर चला लबा, और मेरे बेटे ने किधर जाना है? फिर अल्लाह के घर जाओगे ना, दुआ मांगो अल्लाह से। जमजम का पानी पीने से पहले सब दुआएं कबूल होती होती। चलो कोई हाँ देखते हैं, सब चाहता मालिक क्या लगेगा देखते हैं, ठीक है, ठीक है, देखते हैं। अभी पानी लाते तो है, लाते तो है, हाँ। A few moments later. मछली बनी रहती है, हम इल्ली चला के साजा करते हैं, मैं और बताया था। चलिए अब स्टोरी पढ़ें कासिम। हाँ। ये है हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती। ओके। अच्छा, तो इसमें सबसे पहले उन्होंने बताया हुआ है कि हज़ारों साल पहले अरब में एक बस्ती थी, वहाँ के लोग अल्लाह के नाफरमान हो गए।
इन लोगों की हदायत के लिए अल्लाह ताला ने हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को अपना रसूल चुना। वो लोग 5 बुतों की पूजा करते, वो अल्लाह का हुक्म ना मानते बल्कि बुतों वाले मंदिर के पुजारियों का कहना मानते। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने इन लोगों को अल्लाह ताला का पैगाम पहुंचाया। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने समझाया कि ए लोगों, बुत परस्ती छोड़ दो, सिर्फ़ एक अल्लाह का हुक्म मानो। इस पर उन बेचारियों को गुस्सा आया। उन्होंने हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को झूठा कहा, नाउज़ बिल्लाह। बस्ती के लोगों ने भी हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की बात ना मानी और ईमान ना लाए। अच्छी लग रही है आपको? हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने सैकड़ों साल इन लोगों को समझाया, लेकिन वो लोग उनकी बात ही ना सुनते। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम अल्लाह का पैगाम फैलाने की मुसलसल कोशिश करते रहे। आखिर थोड़े से लोग हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की दावत पर ईमान ले आए और उनके साथी बन गए। हैंड पीछे करें आप अपना। ये देखकर मंदिर के बेचारी हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के दुश्मन बन गए। इनके कहने पर काफिर लोग हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को नुकसान पहुंचाने लगे। वो लोग हज़रत नूह अलैहिस्सलाम पर पत्थर बरसाते, नाउज़ बिल्लाह। उन्होंने हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को मारने की भी कोशिश की। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने उन लोगों को बता दिया कि मेरा काम तो बस ये था कि अल्लाह का पैगाम तुमको पहुंचा दूँ, अब हिदायत की राह पर चलना तो तुम्हारी अपनी मर्ज़ी है। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने दुआ की कि या अल्लाह, अब ये लोग बहुत सरकश हो गए हैं, ये तो हमारी जानों के दुश्मन बन गए हैं। या अल्लाह, आप ईमान वालों को इन सालों के शर से बचा लें। अल्लाह ताला ने हज़रत नूह अलैहिस्सलाम पर वही नाज़िल की कि हम एक बहुत बड़ा सैलाब भेजने वाले हैं। अल्लाह ताला ने हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को कश्ती बनाने की हदायत दी ताकि उनके साथी और कुछ जानवर सैलाब से महफूज रह सकें। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने लकड़ी, दरख्तों की गूंद और रस्सियाँ जमा की और एक बड़ी कश्ती बनाना शुरू कर दी। काफिर लोग उनका मजाक उड़ाने लगे क्योंकि यहाँ कश्ती बन रही थी। इस जगह के करीब ना कोई दरिया था, ना झील, ना समुंदर। कश्ती बन गई तो बारिश शुरू हो गई। अल्लाह के हुक्म से हर जानवर का एक एक जोड़ा भी कश्ती में आ गया। ईमान वाले साथी भी सवार हो गए। बारिश बहुत ज़्यादा हो गई। पानी पहाड़ों की आबशारों से बहने लगा और वादियों, चश्मों से भी उमटने लगा। सैलाब भी आ गया। बिजली चमक रही थी, बादल गरज रहे थे और तेज़ हवा चल रही थी। सैलाब की खौफनाक लहरें इतनी ऊंची हो गई कि इनमें हर शय डूब गई। उस वक्त दूर दूर तक का मंजर ऐसा दिखाई देता था गोया एक बड़ा समुंदर है। अल्लाह के नाफरमान सरकश लोग इन सब लहरों में डूब चुके थे। कश्ती पानी पर तैरती रही और अल्लाह ताला ने हज़रत नूह अलैहिस्सलाम और उनके साथियों को बचा लिया। तमाम जानवर भी महफूज रहे। अब हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने दुआ की और बारिश रुक गई। पानी उतरने लगा। कश्ती एक जोती नामी पहाड़ पर जाकर रुक गई। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम और उनके ईमान वाले साथियों ने अल्लाह ताला का शुक्र अदा किया। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को आदम सानी भी कहा जाता है। ओके। A few moments later.